राजधानी भुवनेश्वर में बेआईन कफ सिरप कारबार पर्दाफाश होती। भुवनेश्वर दे बालेश्वर चलन बेले जबत है कफ सिरप बोझे कंटेनर नखरा स्थित VRL लॉजिस्टिक्स स्टॉक हाउस रे STF और ड्रग कंट्रोल मिलित चढ़ाऊ बेले जबत होती 71 पेटी कफ सिरप। पेटी में प्राय 8400 बोतल कफ सिरप थिबा STF कही। प्रयागराज प्रस्तुत हो आसुला कफ सिरप भुवनेश्वर दे बालेश्वर को चलन बेले खबर पर रेड करथिला STF ड्रग कंट्रोल बोर्ड। इनफॉरमेशन पाइला परे आमे जानलु कि ये जो लॉजिस्टिक VRL लॉजिस्टिक थ्रो रे से कोडिन कफ सिरपटा भुवनेश्वर एड्रेस को ही बट से डाइवर्ट कर बालेश्वर को सो दैट माने ड्रग लाइसेंस नहीं तो सेटा इलीगल वे रे से ट्रांसपोर्ट थ्रो रे सेटा स्मगलिंग होतला। तो आमे सेटा खबर पाई कि आमे हमर ड्रग्स इंस्पेक्टर भुवनेश्वर 2 1 आ मु हमर ADC माने सब आमे आसी कि एडी सर्च करथिलु। जॉइंट टीम आसीथुलु ड्रग इन्स्पेक्टर माने आसथिले आमर एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट कटक एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट आ गवर्नमेंट विटनेस आसीथिले आमे नासी आज VRL लॉजिस्टिक रे आमे जोटा को सर्च कलु एवं प्राय 71 पैकेट जोटा कि कोडाइन कफ सिरप थिबा जोटा हम एरेक्सट्रॉन ता ना अछि एरेक्सक्रॉन टी सेटा जोटा कि गोटे 100 ml रे बोतल अछि से टोटाल 71 पैकेट थिला एवं ईच पैकेट रे 120 बोतल थिला जोटा कि हमर 8500 समथिंग होउची। तो आमे सेगुडा को एक्जिक्यूटिव मजिस्ट्रेट आगे सेगुडा को सब बाहर करी आमे गणी करी सीज करू जहाँ पाराफन्या अछि।